So guys, this is Aman Prakash, Assistant Section Officer EPFO. Welcome you all to my YouTube channel Study Live 100. तो दोस्तों आज आप सबके लिए मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ। वो कैंडिडेट्स जो कि SSA 2020 टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं और वो वेट कर रहे हैं एग्ज़ाम कंडक्ट होने का, फेज़ 3 टाइपिंग टेस्ट जो अभी तक पेंडिंग है। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स ने मुझसे क्वेश्चन किया था कि सर कैसा होगा टाइपिंग टेस्ट, क्या पूछा जाएगा, तो क्या प्रिपरेशन टिप्स होनी चाहिए, ट्रिक्स होनी चाहिए। तो दोस्तों आज मैं सारी चीज़ों पर चर्चा करने वाला हूँ आप सबके साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो फ्रेंड्स। सो गाइज़, अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें फ्रेंड्स। वहाँ पे मैं बहुत सारे वीडियोज़ के अपडेट्स देते रहता हूँ। जो भी मैं वीडियोज़ अपडेट करता हूँ, अपलोड करता हूँ, और साथ ही साथ मैं पर्सनल गाइडेंस देता हूँ। जो भी कैंडिडेट्स एडिड हैं ग्रुप में उनको काफ़ी हेल्प मिल रहा है, आपको भी हेल्प मिलेगा फ्रेंड्स। तो टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें। तो फ्रेंड्स आज मैं जो बात करने वाला हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डाटा एंट्री स्किल टेस्ट, जो कि कैंडिडेट एसएससी के कैंडिडेट्स वेट कर रहे हैं काफ़ी दिनों से। उनके क्वेरीज़ मुझे आ रहे हैं पर्सनली, क्योंकि मैं असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर सेलेक्ट हुआ हूँ EPFO डिपार्टमेंट में। तो वो मुझे अपने क्वेरीज़ को डायरेक्टली पूछ रहे हैं। तो चलिए उसके बारे में बात कर लेते हैं फ्रेंड्स कि क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाले हैं डाटा एंट्री स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो ये मैं आपके सामने एक स्क्रीन पे लेके आया हूँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। ये इंस्ट्रक्शंस मैं समझा देता हूँ आपको। पहला पॉइंट है फ्रेंड्स, द टेस्ट विल बी कंडक्टेड ऑन ए कंप्यूटर थ्रू सॉफ्टवेयर विदाउट एनी ह्यूमन इंटरवेंशन, और ये इंग्लिश लैंग्वेज में होगा। तो पहली बात तो ये आपको पेपर पे नहीं होगा, ये तो कंप्यूटर में ही होगा। टाइपिंग टेस्ट है तो ऑब्वियस बात है कंप्यूटर में टाइपिंग करना होगा आपको, और कोई भी ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं होगा। आपको कोई डिस्टर्बेंस आसपास से नहीं होना है फ्रेंड्स। तो जो आपका टेस्ट होगा वो इंग्लिश लैंग्वेज में होगा, हिंदी लैंग्वेज में टेस्ट नहीं होगा फ्रेंड्स, आपको ध्यान रखना है। क्योंकि आजकल सारे ही इंस्टीट्यूशंस में इंग्लिश में काम होता है, तो इंग्लिश लैंग्वेज में ही आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। सेकंड पॉइंट की बात कर लेते हैं। द रिक्वायरमेंट इज़ टू अचीव 5000 की डिप्रेशंस पर आवर स्पीड एट द एंड ऑफ द 10 मिनट्स। तो प्रोबेबली जो अभी जहाँ तक हमें मालूम है 10 से 15 मिनट का आपका टेस्ट होगा, क्योंकि 2012 में जो लास्ट एसएससी का रिक्रूटमेंट हुआ था वहाँ पे उनके जो एम्प्लॉयज़ हैं उनसे मैंने बात की, उन्होंने मुझे बताया है कि उनका जो टेस्ट हुआ था 10 से 15 मिनट का हुआ था। और जो मिनिमम आपको जो स्पीड होनी चाहिए वो 5000 की डिप्रेशंस पर आवर की होनी चाहिए। तो इस चीज़ को ध्यान रखें फ्रेंड्स। ओनली दोज हु अचीव द मिनिमम रिक्वायर्ड स्पीड वही क्वालिफाई कर पाएंगे इस राउंड के लिए, आप पढ़ सकते हैं। हाउएवर फाइनल सिलेक्शन विल डिपेंड अपॉन द नंबर ऑफ वैकेंसीज एंड द कैंडिडेट्स मेरिट रैंक। लेकिन ये तो आपको पता ही होगा कि ये जो स्किल टेस्ट है ये क्वालिफाइंग इन नेचर होने वाला है। जो आपको एक मिनिमम स्पीड है वो आपको अचीव करना ही होगा, अदरवाइज़ आप क्वालिफाई नहीं करेंगे। लेकिन जो फाइनल रैंक बनेगा फ्रेंड्स वो आपके जो एसएससी के फेज़ 2 के जो मार्क्स होंगे मेंस एग्जाम जो। सो गाइस पॉइंट नंबर 3 की बात कर लेते हैं। प्लीज़ नोट दैट द मार्क्स विल बी कैलकुलेटेड फॉर ईच कैंडिडेट बेस्ड ऑन द स्पीड पर आवर। जो स्पीड पर आवर होगा उसके बेसिस पे आपका मार्क्स कैलकुलेट होगा। मार्क्स विल बी आउट ऑफ 50 एंड मिनिमम पासिंग मार्क्स विल बी 25 आउट ऑफ 50। तो आपको जो मिनिमम मार्क्स लाने हैं वो 25 लाने हैं, क्योंकि आपको क्वालिफाइंग इन नेचर है। मार्क्स ऑब्टेन्ड इन स्किल टेस्ट विल बी एडेड टू द मार्क्स ऑब्टेन्ड इन रिटन एग्जामिनेशन। मुझे जहाँ तक लगता है ये रूल अभी बदल चुका है। इस बार जो हमने पढ़ा है नोटिफिकेशन उसमें ये दिया हुआ है कि जो कैंडिडेट्स के फेज़ 2 फेज़ 3 के जो मार्क्स होंगे वो क्वालिफाइंग इन नेचर होंगे, बस आपको टाइपिंग टेस्ट पास करना है, तो आपके ये मार्क्स ऐड नहीं होंगे फ्रेंड्स। अब हम इसके बाद बात कर लेते हैं। ये मैंने हिंदी में आपको दिया हुआ है। जो हिंदी वाले कैंडिडेट्स हैं जिनको इंग्लिश समझ में नहीं आता है, वैसे तो इंग्लिश समझ में आ जाना चाहिए क्योंकि आपको फेज़ 3 इंग्लिश में ही होने वाला है, बट आप हिंदी में पढ़ सकते हैं यहाँ पे जो भी चीज़ें दी हुई है। उसके बाद पॉइंट नंबर 4 की बात करते हैं हम लोग। फॉर डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको ये वाला साइट है, यहाँ पर भी जा सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सब कुछ मिल जाएगा। 5 नंबर पॉइंट है, टोटल टाइम फॉर स्किल टेस्ट इज़ 10 मिनट्स। तो आपको वेन्यू पे 1 आवर पहले पहुंच जाना है। 10 या 15 मिनट का भी हो सकता है फ्रेंड्स। उसके बाद है मिसिंग ए वर्ड स्पेलिंग मिस्टेक, मिसिंग ए वर्ड और स्लैश स्पेलिंग मिस्टेक विल बी कंसिडर एज अ मिस्टेक एंड विल रिड्यूस द स्पीड। तो जो ओवरऑल आपकी स्पीड होगी फ्रेंड्स, अगर आप कोई वर्ड को मिस कर दें, जैसे कि मान लेते हैं हम लिखते हैं कोई एक सेंटेंस टाइप करना है एट द टाइम एट द वेन्यू ऑफ फॉर अबाउट 1, इसमें अगर आप मान लीजिए फॉर को लिखना भूल जाते हैं या टाइप करना भूल जाते हैं, या मान लीजिए फॉर को आपने एफ आर ओ लिख दिया, तो वर्ड जो है वो मिस्टेक काउंट होगा और वो आपका स्पीड को रिड्यूस कर देगा। ओवरऑल जो स्पीड होने वाली है वो रिड्यूस करेगा आपका। 7th नंबर पॉइंट देखते हैं। बी केयरफुल नॉट टू मिस मोर देन 1 कंसेक्यूटिव वर्ड, अदरवाइज ऑल द सब्सिक्वेंट वर्ड्स विल बी मिसमैच्ड। तो आपको इस पॉइंट का मैं मतलब समझा देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए ये हो गया एंड विल रिड्यूस द स्पीड, आपको इतना टाइप करना है।
तो आप एंड विल दोनों एक साथ अगर मिस कर देते हैं फ्रेंड, तो वो ओवरऑल आपके जो सेंटेंस को मिसमैच कर देता है, तो इसकी वजह से आपको भी प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। पॉइंट नंबर 8 की बात करते हैं। आफ्टर कंप्लीशन ऑफ sorry friends, so after completion of skill test, candidate must ensure that the test output is printed along with the speed in key representations per hour by the invigilator, and candidates must put signatures and return the same to the invigilator for evaluation of test। तो जब कंप्लीट हो जाएगा टेस्ट आपका, तो आपको जो एक प्रिंट आउट मिलने वाला है, एक प्रिंट पेपर मिलने वाला है, उसमें आपको ध्यान रखना है कि स्पीड इन की डिप्रेशंस पर आवर वाला वर्ड जो चीज़ें वो मेंशन होनी चाहिए इन्विजिलेटर के थ्रू, और उसमें कैंडिडेट का सिग्नेचर होना ज़रूरी है। तो ये तो आपको वहाँ पे भी इंस्ट्रक्शन दे दिया जाएगा। 9th नंबर पॉइंट की बात करते हैं। नो हार्ड कॉपी ऑफ टेक्स्ट विल बी प्रोवाइडेड, मतलब आपको कोई पेपर पे कोई स्टडी मतलब जो आर्टिकल मिलने वाला है, जो आपको टाइप करना है, टाइपिंग वाला मटेरियल है, वो पेपर पे नहीं मिलेगा। हार्ड कॉपी पेपर पे वो आपको स्क्रीन पे ही आपको डिस्प्ले होगा, और आपको स्क्रीन पे ही दूसरे मतलब एक साइड मान लीजिए ऐसा आपका स्क्रीन है फ्रेंड्स, तो हाफ पोर्शन पे आपका जो भी लिखा रहेगा, और आपको यहाँ पे लिखना है अपना वाला जो टाइपिंग करना है, आपको राइट साइड में लिखना होगा या फिर लेफ्ट साइड में हो सकता है। 10th की बात करते हैं। आफ्टर एग्जामिनेशन ऑफ टाइम टेस्ट विल बी ऑटोमेटिकली स्टॉप, मतलब जैसे टाइम होगा 10 मिनट का मान लीजिए एग्जाम है, तो 10 मिनट एग्जाम मतलब 10 मिनट होते ही आपको वो बंद हो जाएगा सिस्टम, मतलब वो स्टॉप हो जाएगा, आपका टेस्ट ओवर जो वर्ड है वो डिस्प्ले हो जाएगा। तो 10th में पॉइंट हो, ये मैंने हिंदी में डाल दिया, हिंदी में पढ़ सकते हैं। जो भी पॉइंट्स आपको समझ में नहीं आ रहा है वो हिंदी में देख लें फ्रेंड्स आप। अब मैं बात करता हूँ अगले पॉइंट्स की। कैंडिडेट्स मस्ट इंश्योर दैट द टेस्ट इज क्लोज्ड बाय द सिस्टम, आपको ध्यान रखना है कि आप खुद से कुछ स्टॉप नहीं करेंगे, वो ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएगा। टाइम ओवर होते ही तो टेस्ट ओवर का मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा स्क्रीन पे, और आपका टाइपिंग टेस्ट ओवर हो जाएगा। वर्क एज फास्ट एंड एज एक्यूरेटली एज पॉसिबल, ऑब्वियसली बात है फ्रेंड्स, आपको बहुत स्पीड करना है, बिकॉज 10 मिनट्स का टाइम है, और एक्यूरेटली भी होना चाहिए, मतलब आपकी, क्योंकि अगर आप एक्यूरेट नहीं होंगे, आपके वर्ड्स गलत टाइप हो जाएंगे, तो आपको ओवर स्पीड को वो कम कर देगा। तो आपको इस चीज़ का फ्रेंड ध्यान रखना है। 13 नंबर पॉइंट है, योर यूज़र नेम फॉर द स्किल टेस्ट विल बी योर रोल नंबर। ये तो आपको मालूम वहाँ भी चल जाएगा दोस्तों, कि आपका जो यूज़र नेम होगा वो आपका रोल नंबर ही होगा, और जो भी पासवर्ड होगा वो आपको वहाँ पे बता दिया जाएगा स्किल टेस्ट स्टार्ट होने से पहले। तो ये मैंने आपको बता दिया है फ्रेंड्स। अब ये हिंदी में आप देख लें यहाँ पे जो दिया हुआ है। अब प्रिपरेशन टिप्स जो कि जिसकी मैं बात करने वाला था, कि आपके अभी अभी आपको क्या करना चाहिए फ्रेंड्स, की अभी किस तरह तैयारी आपकी होनी चाहिए, तो इस चीज़ को आप देख लें। यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको। तो आपकी स्पीड एंड एक्यूरेसी का बहुत ध्यान रखना है दोस्तों। अभी जब आप टाइप करते हैं या टाइपिंग प्रिपेयर कर रहे हैं अपनी, तो स्पीड एंड एक्यूरेसी का बहुत ध्यान रखें। मिनिमम की डिप्रेशंस जो होने चाहिए ओवरऑल 5000 की डिप्रेशंस पर आवर। तो फ्रेंड्स पॉइंट नंबर 3 की बात करते हैं। प्रैक्टिस अंटिल यू रीच स्पीड ऑफ 80 वर्ड्स पर मिनट। वर्ड्स पर मिनट नहीं होगा फ्रेंड्स, ये सॉरी 80 की डिप्रेशंस होने चाहिए, क्योंकि आप देखिए 5000 की डिप्रेशंस पर आवर है अगर फ्रेंड्स, तो देख सकते हैं कि आपको पर मिनट जो काउंट करते हैं तो वो अराउंड 80 ही आता है। तो आपको 80 की डिप्रेशंस पर मिनट होना चाहिए। 10 मिनट का टाइम है आपके पास अगर, तो हम मान के चल सकते हैं अराउंड आपको 800 to 900 वर्ड्स का कोई आर्टिकल आपको दिया जाएगा। तो उस तरह से अभी भी जब तैयारी करते हैं तो उस तरह से आप तैयारी कर सकते हैं दोस्तों। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। टेक लेसन्स इफ़ यू आर नॉट कन्फाइंड विद ए कंप्यूटर, कॉन्फिडेंट विद ए कंप्यूटर। तो अगर ऑब्वियस बात है, अगर दोस्तों आप किसी गांव से बिलोंग करते हैं, अगर आपकी तैयारी मतलब आपके फेस टू मार्क्स अच्छे हैं, तो आप कोई रिस्क नहीं ले सकते। बिल्कुल रिस्क लेने की जरूरत नहीं है दोस्तों आपको। आप अभी से कंप्यूटर के लिए यूज टू हो जाएं। आसपास कोई कोचिंग क्लासेस है तो वहाँ ज्वाइन कर लें, जो रूरल एरियाज़ में रह रहे हैं उनके लिए खास करके ये पॉइंट है फ्रेंड्स। तो आप कभी अभी से कोई साइबर कैफ़े में जाके डेली भी नहीं तो कम से कम अल्टरनेट डेज पे जाके आप 1 घंटे की टाइपिंग प्रैक्टिस ज़रूर करें। फेमिलराइज योरसेल्फ विद बेसिक कंप्यूटर प्रोग्राम्स। तो बेसिक कंप्यूटर प्रोग्राम्स का मतलब हो गया कि आपको कोई प्रोग्रामिंग नॉलेज की जरूरत नहीं है, मतलब जो बेसिक शॉर्टकट्स होते हैं जैसे कि कंट्रोल सी हो गया कॉपी के लिए, या कंट्रोल एक्स हो गया आपका कट के लिए, या कंट्रोल ए हो गया आपका मतलब वो सेलेक्ट करने के लिए। तो जो बेसिक कीवर्ड्स होते हैं वो आपको पता होना चाहिए कंप्यूटर में, वो आपको हेल्पफुल होने वाला है। मतलब जो कीवर्ड्स होते हैं, जो कीज़ होते हैं, जैसे कि बैक स्पेस हो गया या स्पेस। दोस्तों तो आपको अगर प्रैक्टिस करना है तो आप प्रैक्टिस के लिए मैं बता दूं आप कहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं चीज़ों को जाके। अगर आपके पास कोई ऐसा कोर्स आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप मैं आपको सजेस्ट कर देता हूँ फ्रेंड्स। टाइपिंग ट्यूटर एक ऐप आता है दोस्तों, सॉरी सॉफ्टवेयर है टाइपिंग ट्यूटर। ये जो होता है ये कंप्यूटर्स के लिए होता है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है ये आपको टोरेंट में मिल जाएगा दोस्तों। टोरेंट है, आप कोई भी गूगल में जाके सर्च करें टाइपिंग ट्यूटर क्रैक वर्जन
आप डाउनलोड कर लेंगे यहाँ से और उसको आप इंस्टॉल कर लेंगे। यहाँ पे आपको फ्री वाला मिल जाएगा इसका वर्जन, उसको आप आराम से यूज़ कर सकते हो और प्रैक्टिस कर सकते हो। ये एक बहुत अच्छा एक सॉफ्टवेयर है दोस्तों। यहाँ पे मेरा भाई जो है वो भी इसको यूज़ करता है और काफ़ी अच्छी इसको स्पीड हो चुकी है, एक्यूरेसी हो चुकी है। इसमें आपको स्पीड के बारे में बताया जाएगा, आपकी एक्यूरेसी कैसी है वो आपको बताया जाएगा, आपने आपकी कौन कौन सी मिस्टेक्स आपने की हैं वो आपको बता दिया जाएगा, या फिर आपके कितने की डिप्रेशंस हुए हैं, सारी चीज़ें आपके दोस्तों यहाँ मिल जाएगी। प्रैक्टिस के लिए काफ़ी कुछ यहाँ पे दिया हुआ है आपको, तो यहाँ पे आप कर सकते हैं। या फिर दोस्तों आप आपके पास अगर टाइपिंग ट्यूटर डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं तो MS वर्ड भी आप जो आपके सिस्टम में होगा या लैपटॉप में होगा वहाँ पे आप MS वर्ड में प्रैक्टिस आराम से कर सकते हैं। वहाँ पे MS वर्ड में आपको नीचे में जो होता है फ्रेंड्स, वहाँ पे आपको नंबर ऑफ़ वर्ड्स दिखाते रहते हैं, तो वहाँ से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो प्रैक्टिस के लिए आपको मटेरियल सफिशिएंट है। प्रैक्टिस हमेशा आप ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स कि मोबाइल में कोई प्रैक्टिस ना करें। फ्रेंड्स मोबाइल में बिल्कुल प्रैक्टिस नहीं होना चाहिए। बहुत लोग सोचते हैं कि मैं मोबाइल में ही प्रैक्टिस कर लेता हूँ, बिल्कुल वो अवॉइड करेंगे। आप सिस्टम में जाएंगे, कंप्यूटर जो कीबोर्ड होगा कीबोर्ड में करेंगे, और आप लैपटॉप के कीबोर्ड, जो लैपटॉप का जो फ्रेंड्स कीबोर्ड होता है उसको अवॉइड करेंगे। आप कीबोर्ड एक ख़रीद लेंगे, परचेज़ कर लेंगे, उसमें आप प्रैक्टिस करेंगे दोस्तों। तो इस तरह आप प्रैक्टिस कर सकते हैं टाइपिंग की। अब मैं बता देता हूँ कि आपको जो एग्ज़ाम में आएगा वो किस तरह का आपको जो सिस्टम में अपीयर होगा वो किस तरह होगा दोस्तों। तो कुछ इस तरह का आपको मिलेगा फॉन्ट वहाँ पे एग्ज़ाम में। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको यूज़र नेम दिया जाएगा, जो आपका यूज़र नेम होगा वो आपको डालना है, और आपको पासवर्ड वहाँ पे दिया जाएगा। उसके बाद आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे, आपका फिर लॉगिन हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आपको मिलेगा, जहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शंस दिए रहेंगे, जो भी आपको इंस्ट्रक्शन है वो दिया रहेगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, नीचे में यहाँ पे इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट का एक बार बना होगा, उस पर आप क्लिक करेंगे और आपका टेस्ट स्टार्ट होगा दोस्तों। यहाँ पे आपको नाम दिया रहेगा आपका, जो भी आपका, मान लिया मेरा नाम अमन है, वेलकम अमन लिख के यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ रीड इंस्ट्रक्शन, इस तरह का इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा स्क्रीन पे, जहाँ पे आपको ये इंस्ट्रक्शन दिए हैं कौन कौन से पॉइंट फॉलो करने हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप पढ़ेंगे। जो भी आपको सिस्टम पे अपीयर होगा, जो भी स्क्रीन में आएगा, आपको ध्यान से पढ़ना है, कोई पॉइंट मिस नहीं करेंगे आप। यहाँ पे आपका टाइम डिस्प्ले होगा कॉर्नर पे। उसके बाद स्टार्ट टेस्ट पे, आपने तो प्रीलिम का एग्जाम या मेंस का एग्जाम दिया, तो आपको पता ही होगा कि आजकल किस तरह से एग्जाम्स होते हैं, तो आपको इन चीज़ों में इतनी डिफिकल्टी होने वाली है नहीं दोस्तों। उसके बाद आपको कुछ इस तरह का, जो मैंने बताया था कि इस तरह का आपको कुछ सिस्टम पे अपीयर होगा। यहाँ पे देखो दोस्तों किस तरह दिया हुआ कि ऊपर में आपको आर्टिकल दे दिया गया है और नीचे में आपको टाइपिंग करनी है इस तरह से। मैंने आपको जो बताया था कि आपको स्क्रीन पे लेफ्ट साइड में होगा इस तरह का, लेकिन यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का सिस्टम मतलब स्क्रीन पे अपीयर हो सकता है, जहाँ पे आपको ऊपर में ये आपको आर्टिकल दिया दिया जाएगा अराउंड 800 to 900 वर्ड्स का, और नीचे में आप टाइप करेंगे। यहाँ पर आप चीज़ देख सकते हैं, जितना आप टाइप करेंगे जो भी दोस्तों, जितना % आपका टाइप हो जाएगा वो आपको यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा। ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह से आपको डिस्प्ले यहाँ हो जाएगा। जैसे कि आपने मान लिया 900 वर्ड्स के हैं और आपने अपने अभी 90 वर्ड्स टाइप कर दिया है, तो आपको यहाँ पे 10% दिख जाएगा दोस्तों। तो इस तरह आपको टाइमर भी दिखते रहेगा, तो आपको उसके अकॉर्डिंग आपको स्पीड पे एडजस्ट करना है। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप जल्दी जल्दी टाइप करेंगे, ये आपको प्रैक्टिस पहले से होनी चाहिए दोस्तों। अब ये टाइम जब आपका सिस्टम मतलब आपकी टेस्टिंग जब टाइपिंग खत्म हो जाएगी, तो आपको कुछ इस तरह का स्क्रीन मिलेगा कि आपका टेस्ट ओवर बोल के आ जाएगा, और उसके बाद आपका बंद हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरह का आएगा, ये देख लीजिए आप अच्छे से। यहाँ पे आपको क्या करना है, इट विल शो द रोल नंबर, नेम, बैच टाइम, स्पीड इन की डिप्रेशंस पर आवर, सब कुछ आपको स्क्रीन पे दिखेगा। यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए की डिप्रेशंस 8 to 880 की डिप्रेशंस, मतलब काफ़ी अच्छी स्पीड होगी इस बंदे की। ऐसा कुछ आपको होना चाहिए, मतलब 5-7 तो मिनिमम है दोस्तों, लेकिन इतना तो सब अचीव कर ही लेते हैं आराम से। लेकिन आप चाहे तो आप हाई के लिए आप एम करें दोस्तों। उसके बाद एक पासवर्ड आपको जो होगा वो इन्विजिलेटर डालेगा, एंटर्ड बाय द इन्विजिलेटर, वो डालेगा, और उसके बाद आपका प्रिंट निकल जाएगा। प्रिंट डायलॉग बॉक्स कुछ इस तरह का होगा, वो प्रिंट निकाल लेगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद इफ़ द प्रिंट इज आफ्टर सक्सेसफुल प्रिंट द इन्विजिलेटर विल इनपुट द पासवर्ड फॉर एग्जिट, वो इन्विजिलेटर ही ये पासवर्ड यहाँ पे डालेगा और वहाँ से आपको प्रिंट करके आपको वो दे देगा। जो भी आपका रिजल्ट होगा आपको वहाँ पे ही मालूम चल जाएगा दोस्तों कि आप वहाँ क्वालिफाई हुए हैं या नहीं हुए, वो आपको वहीं पे मालूम चल जाएगा। अगर आप मान लीजिए टाइपिंग टेस्ट में आप डिस्क्वालीफाई होते तो वहीं आपको बोल दिया जाएगा आप डिस्क्वालीफाई हो चुके हैं, और आप वहाँ से सोचना बंद कर सकते हैं आप अपने रिजल्ट के बारे में। अगर आपको वो क्वालिफाई कर देता है दोस्तों, तो तब से आप अपने फेज़ 3 के मतलब फेज़ 2 के मार्क्स के ऊपर चिंता कर सकते हो, और आपका सिलेक्शन उसी पर डिपेंड करेगा फेज़ 2 के मार्क्स पे। तो दोस्तों मैंने आपको ऑलमोस्ट सारी चीज़ें बता दी हैं। आपको फिर भी कोई डाउट है अगर, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें, और अगर फिर भी आपको डाउट हो रहा है, मैं सारे कमेंट्स के रिप्लाई तुरंत करता हूँ, वहीं पे इंस्टेंटली मैं रिप्लाई करता हूँ। तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। अगर आपको कोई और डाउट पूछना है तो जो टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आप ज्वाइन कर लें। और आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें वीडियो को, और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो भी एग्ज़ाम देने वाले हैं, क्योंकि सारे ही लोग मेरे वीडियो नहीं देख पा रहे हैं।
तो उन दोस्तों के साथ शेयर करें, अपने वीडियो को अपने ग्रुप्स में शेयर करें। और जो कैंडिडेट्स मतलब टेलीग्राम यूज़ नहीं कर रहे हैं या व्हाट्सएप यूज़ नहीं कर रहे, तो उनको भी आप पर्सनली शेयर करें ताकि उनको हेल्प मिले फ्रेंड्स। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों। थैंक यू।